हेलो फ्रेंड, नीलम हेल्थ टिप्स में आपका स्वागत है। सांस फूलने की प्रॉब्लम वैसे किसी को भी हो सकती है। अस्थमैटिक लोगों को ज़्यादा होती है और हाउसवाइफ जो अंदर से वीक होती हैं उन लोगों को भी जल्दी जल्दी वो भी थक जाती हैं और सांस फूलता है, और जिसकी वजह से सीढ़ी वगैरह भी चढ़ उतर नहीं पाती हैं। उन लोगों के लिए बता रही हूँ मैं। या फिर भागने दौड़ने से भी काफ़ी लोगों का सांस फूलता है। तो इसे आप 3 दिन में ही ख़त्म कर सकते हैं इस प्रॉब्लम को। तो उसके लिए आपको रात को सोने से पहले 1 गिलास दूध लेना है और उसके अंदर आप 5 से 8 मुनक्के उबाल लीजिए और 1 चम्मच आपने देसी घी डालना है और आपने इसे पीना है। 3 दिन तक भी अगर आप इसे कंटिन्यू पीते हो तो आपकी ये प्रॉब्लम जड़ से ख़त्म हो जाएगी। थैंक यू फॉर वॉचिंग एंड टेक केयर।